मेरा यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ये तुलसी का पेड़, ये तुलसी का पेड़ दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये लगभग संसार के सारे देशों में पाया जाता है। आप क्या करें, ये तुलसी का पेड़ ये औषधीय गुणों के लिए इसे जाना जाता है, जिसकी वजह से तुलसी की पूजा भी की जाती है। हमारे धर्म में तुलसी की पूजा भी की जाती है। आज जो मैं बताने वाला हूँ इसे बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खे बताने वाला हूँ इस पौधे की। इसके क्या करें, सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार, गले में दर्द, गले में खराश, यहाँ तक कि वायरल इन्फेक्शन जो होता है जिसे मौसमी बुखार कहते हैं, उसमें इसका बहुत ही ज़बरदस्त उपयोग है। आज मैं आपको करके दिखाऊंगा। आपको करना क्या है, इसमें से 7 पत्तियाँ तोड़ें। 7 पत्तियाँ तोड़ने के बाद इसे अच्छी तरह धो के रख ले। 7 तुलसी के पत्ते को अच्छी तरह पानी से धो के रखें। उसके बाद क्या करें, 7 गोल मिर्च ले। 7 गोल मिर्च ले, 4 3 7। चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ ले। चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ ले तथा 7 बतासे। 7 बतासे ले। ये देखिए बतासे हैं, ये 7 बतासे। यानी क्या किया मैंने, 7 तुलसी के पत्ते को अच्छी तरह पानी से धो लिए। उसके बाद 7 गोल मिर्च, चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ लिया तथा 7 बतासे। चाहे तो आप क्या करें, ये जो गोल मिर्च है यानी इसे काली मिर्च भी कहते हैं, इसे हल्का सा कूट ले। हल्का से कूट ले, हल्का सा कूट ले। इससे क्या होता है, उससे अर्क जो होता है बारीकी से मिल जाएंगे। उसके बाद क्या करें, इसे डाल दे 1 गिलास पानी में। इसे 1 गिलास पानी में, 1 गिलास पानी में मैंने डाल दिया। इसमें 7 बतासे, ये देखिए मैंने बतासे डाल दिए। ये 7 तुलसी के पत्ते और चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ डाल दिया। इसे उबालते उबालते क्या करना है, जब ये आधी रह जाए, तब इसे गुनगुना, जैसे हम लोग चाय पीते हैं ऐसे गुनगुना पीना है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी ये गर्म हो रहा है। जब ये आधी रह जाए तब मैं आपको फिर दिखा रहा हूँ। ये देखिए, मैंने जो 1 गिलास पानी लिया था वो लगभग आधा हो गया। अब इसे हम छानेंगे। अब इसे छान कर, ये देखिए मैं आपको छान रहा हूँ। ये छान रहा हूँ। ये पूरा 1 कप हो गया। ये देखिए, अब ये जिसे सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार हो रहा है, इसे सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार हो रहा है, इसे चाय की तरह फूंक मार मार के गुनगुना पिला दे। गुनगुना पिला दे और सिर्फ 10 मिनट के लिए चद्दर तान के सो जाए। एक बार इस तरह दिन में प्रयोग करें, एक बार तथा सोने से पहले रात को प्रयोग करें। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ 3 से 4 दिन के अंदर आपको नज़ला, जुकाम, खांसी, बुखार, गले में दर्द, छाती में घर की आवाज़ आना, वायरल फीवर तक भी आपको दूर हो जाएगा। और मैं आप लोगों को एक बात और बता दूँ, ये जो तुलसी चाय आपने पिए, अगर किसी को सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम ना भी हो, वो भी इस चाय को पी सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारा इम्यूनिटी पावर बूस्ट होता है। यानी जिन लोगों को एलर्जिक पेशेंट होता है, जो आए दिन सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम होता है, उन लोगों को क्या करें, ये तुलसी चाय बना के आप पिला सकें। ये मैंने आपको फिर बता दूँ, 7 बतासे ले, 7 गोल मिर्च हल्का कूट कर ले, चौथाई चम्मच पीसी हुई सौंठ तथा 7 तुलसी पत्ता। ये 1 गिलास पानी में मैंने गर्म किया। और अभी देखिए, जब आधा रह गया, लगभग 1 कप रह गया, तो इसे गुनगुना चाय की तरह पी ले और चद्दर तान के सो जाए। दिन में 2 बार प्रयोग करें। रामबाण दवा है। आपको किसी भी तरह सर्दी, खांसी, नज़ला, जुकाम, बुखार, आपको गारंटी के साथ आराम मिलेगा। जो अच्छे वाले जिसके परेशानी ना हो वो भी इसे पी सकते हैं, उसे भी ये जो इम्यूनिटी पावर उनका बूस्ट होगा यानी बिल्डअप होगा। ठीक है, आज बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगले किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।